Today's panel discussion topic is Industry Academia Across Road. And this session will be closed by Professor Khurra Mustafa Sahab. Okay, so first I request Mr. Khadar Pasha sir to have his panel discussion. Robotics process automation is, in a nutshell, if you have to say that, it's like preparing a digital workforce. Like this university prepares you makes you capable to go out into the world and do certain jobs. Exactly, robotics process automation also deals of developing something which is capable, which can do a job which is currently being done manually. Right? You can think of, okay, right now if there are 8 people doing a job, right? So there's a company which is spending say $200,000, $300,000 of money to get some job done. So right now there are developers working out there who are developing these software robots which will eventually replace these 8 executives who are working. So the amount of value these software robots will add to the organization is immense. One is that these robots can do a much better job than a human, of course, for various reasons. They are efficient, they can work all 365 days, if you think of that, right? So, and they do not complain of being tiredness, right? Like humans, we need leaves, right? Robots doesn't, right? So in situations where you will require more human resources to complete the work, right? Then there's a problem that you may not have the skills around to get that. So with robotics process automation, that problem of scaling is actually gone. The scalability is gone. You're able to achieve the scalability in a much quicker fashion. It's just that you need to clone that robot and it's much easier. Whereas if it is a human, you will have to spend a lot of time in making him understand, making him go through the trainings, right? But with robotics process automation, it's very quick. Just with a click, right, you're able to generate another new robot which can do a job which is currently being done. Just imagine, I'll just give a number which is out there in the world, right? So at this point in time, on an average, for an operations guy, they're paid $36,000 a year. But whereas if a software robot that is being built to do the same job, it actually costs you around $3,000, right? So instantly, so if you can develop, right, so you almost gain $30,000 of value back to your company. So your savings is so much. Alongside all the other benefits that you get of the efficiency, the turnaround time, meaning the robot can do a job much faster. Right? So that's the other part, right? So which improves the entire customer experience in whatever field that you're talking about. So there is a digital assets, digital workforce that is being currently developed, which is currently being generated, which is actually doing human work. Right? I have personally myself, we've developed over 100 bots which are currently running in production in the entire the company that I'm working. There are around 500 bots, robots which are doing, right? So closely about 152 full-time employees worth of work, right? So all those 150 employees worth of amount of job work is currently being done by a robot. And as the estimation goes, right, it says currently there's about close to about 16 to 20 billion worth of amount that is being spent, it is expected that in the next 5 years, it's going to go up to $70, $80 billion. It is a huge score. I myself, do a lot of recruitments as well. So we see a lot of, you don't find a lot of information out in the internet, right? So there's a lot of dearth in the skills. So you don't find people skilled in this particular technology. It's just emerging. It's just at the beginning. So what we have touched upon is just about 3%, 4% of the process that we've looked at, right? So we're just talking about that. Imagine there's another 94% of the works that are available to us for which we can develop a robot, right? So there are benefits to it, and how we choose, we look at parameters and then we decide we go and develop a robot for that one. And benefits-wise, I've just listed cost is one. So, with your permission, I just have a video. I can just show that one.
how it looks like, right? I think that will be really much important. सारे रीजंस हैं कि क्यों हम लोगों को सॉफ्टवेयर बनाना है या दैट रोबोट चाहिए. एक तो मैंने बता दिया कि पैसा वाला, जो एक ऑलमोस्ट वन फोर्थ, जाके एक अगर वो 30,000 में जो आप लोग स्पेंड कर एक इंसान पे, एक ह्यूमन पे, टी के लिए, अगर सॉफ्टवेयर रोबोट बनाया जाए तो 3,000 मिल रहा है. तो ये बहुत ज़ाहिर सी चीज़ हो गई, जो भी कंपनी हो, दे विल सिंपली गो फॉर दैट वन. सो दे टेक्नोलॉजी वो एक चीज़ है. दूसरा है वो मतलब ऑलमोस्ट आप पूरा साल भर काम करेगा, मतलब इट विल नॉट कंप्लेन ऑफ एनीथिंग, मतलब कोई भी प्रॉब्लम्स के साथ आपको बताया नहीं, और फास्टर भी करेगा काम, बहुत तेज़ी से करेगा, राइट. देर इज दिस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी कॉल्ड रोबोटिक्स प्रोसेसेशन, दैट इज ऑल, इट्स ऑल अबाउट इट, राइट. बेनिफिट्स हैं, कैसे हम लोग चूज़ किया जाए. जैसे मैंने बताया कि दिस इज़ वेरी न्यू टेक्नोलॉजी, अगर बाहर भी अगर जाएंगे ना तो आपको ट्रेनिंग तक नहीं मिलेंगे इस टेक्नोलॉजी के लिए, राइट. आज जो भी ट्रेनिंग्स अगर बाहर जो मिल रहे हैं वो थियोरेटिकल नॉलेज है, आपको ज़्यादातर लोग रियल टाइम एक्सपीरियंस वाले बंदे नहीं मिलेंगे, तो बहुत मुश्किल सी चीज़ है. इट्स वेरी न्यू, इट्स वेरी इमर्जिंग इन दैट पे. सो देयर इज अ लॉट ऑफ रिक्वायरमेंट्स, अगर देखेंगे तो 100 में से एक या दो लोग होते हैं कि जो रियली स्किल्ड हैं, जिसको हम ले रहे हैं एक्चुअली, राइट. अदरवाइज इट्स मोर द थिंग. अभी क्या हो रहा है, तो जो भी नए आ रहे हैं हम लोग ऐसा देख के, इंडस्ट्री भी, जस्ट नॉट मेरी तरफ से बात नहीं करा, ज़्यादातर क्या करें, लोगों को हायर करके, ट्रेन करके, देन इस जॉब, इस काम पे लगा जा रहा है, ठीक है. तो ये रहा, तो बहुत, जैसे मैंने कहा कि 70 से 80 बिलियन डॉलर्स वर्थ ऑफ एक्सपेंडिचर्स गोना हैपन ऑन दिस टेक्नोलॉजी, मतलब कंपनी लोग बेनिफिट्स जो आ रहे हैं उसको जान के अभी दे आर स्पेंडिंग अ लॉट ऑफ दैट वन. ये हर इंडस्ट्री से रिलेटेड है, इंश्योरेंस हो, बैंकिंग एंड फिनेंशियल सर्विस, हेल्थ केयर सर्विस, सारे ऑर्गेनाइजेशंस विच हैव अ ग्रेटर बैक ऑफिस प्रोसेसिंग, जहाँ पे उनको ऑफिस बिठाना पड़ता है टू गो थ्रू द डॉक्यूमेंट्स, टू रीड द ईमेल्स. तो ये जो सॉफ्टवेयर की हम बात कर रहे हैं, वो आप इमेजिन कीजिए, कल को जाकर जैसे कि ईमेल पढ़ सकता है, ईमेल लिख सकता है, डॉक्यूमेंट्स रीड, मतलब पीडीएफ डॉक्यूमेंट हो या वर्ड डॉक्यूमेंट हो, वो सारे पढ़ सकता है, उसके अंदर जो भी चीज़ हो उसमें से निकाल भी सकता है, समझ के कि उसमें से क्या निकालना है. फॉर एग्जाम्पल, मैं अभी एक 2 मिनट में एक वीडियो चला दूँगा, वहाँ पे रहेगा, दैट इज़ वन थिंग विच वी हैव क्रिएटेड, वो हमने खुद बनाया है. ये प्रोसेस था 8 लोगों का प्रोसेस, मतलब 8 लोग इसको साल भर काम करते थे इसके लिए, उन लोगों को 1,20,000 वॉइस आते थे. तो ये लोग वो एवरी मॉर्निंग कहीं पर जाएंगे, ईमेल से रीड करेंगे, या फिर कोई एक वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ से स्टेटमेंट डाउनलोड करेंगे, या फिर कहीं शेयर फोल्डर्स होंगे जहाँ पे लोकेशन होता है, जहाँ पे कोई आके वहाँ पे वो इनवॉइस डाल देता है, तो वहाँ से जाके पिक करेंगे. तो 8 लोग का जॉब यही होता था कि सवेरे दे मॉर्निंग आएंगे, इसको रीड, हर लोग डिवाइड करेंगे कि कौन कितना करेगा, इसको लेके अब लोग रीड किए, तो ये इनवॉइस ओपन हो गया, वो बोलता है कि ये फलाना कंपनी से है, इस चीज़ के लिए ये अपने इस कंपनी को दे आर चार्जिंग, बेसिकली इज़ अ सर्विस. कोई इनवॉइस भेज रहा है, जैसे शायद आपने लैपटॉप खरीदा होगा, उस कंपनी ने आपको, उस छोटी कंपनी जो भी हो, आपको भेजा है कि ये मेरा इनवॉइस है, आप प्लीज़ प्रोसेस करके मेरे को पेमेंट दीजिए. ये उनका काम होता है. तो ये बहुत मल्टी बिलियन डॉलर कंपनी जिसकी मैं बात करूँ, जिसकी काम करता हूँ, दे हैव 120,000 ऑन एन एवरेज 1,20,000 इनवॉइस उनको आते. तो इनका काम ये होता है कि ओपन करो, देखो कौन कितने भेजा है, इसका किस चीज़ के लिए भेजा है, कितना अमाउंट है, ये लेंगे, अपने सिस्टम में डालेंगे, और ये नेक्स्ट लेवल पे जाएगा, वो
देखेगा सही है देन यू विल से दैट ओके प्लीज प्रोसेस एंड पे द बिल. दिस इज अ प्रोसेस. अभी के लिए 8 लोग कर रहे थे ये काम. तो इसको प्रोसेस को जब हम रोबोटिक्स परमिशन के पास आए हम लोग देखे ये हाँ ये सही है आप लोग चूज कर सकते हैं बेस्ड ऑन सर्टेन क्राइटेरियाज एक फिर बना दिया. अभी ये चल रहा है मैं अभी आपको दिखाता हूँ. तो जो 8 लोगों का जॉब था अभी करंटली बींग डन बाई रोबोट. तो आप इमेजिन कीजिए कि इन टर्म्स ऑफ डिमांड जैसे होगा कि दिस इज गोना गिव इमीडिएट वैल्यू फॉर द ऑर्गेनाइजेशन इन टर्म्स इन मेनी वेज राइट. तो स्किल्स भी कम है बाकी बाहर स्किल्स बंदे जो भी हैं वो बाहर बहुत कम है ठीक है. तो आप जस्ट इमेजिन कीजिए कि कोई सॉफ्टवेयर है वो 1 महीने 2 महीने में बन जाएगा इसका डेवलपमेंट टाइम भी बहुत काफ़ी कम रहता है. ऐसे नहीं कि आप इसको 8 लोगों का जो भी काम आप कर रहे हैं ऐसे नहीं कि 1 साल लेंगे नहीं 1 महीने हम मात्र शायद 5-6 हफ्ते में ये सॉफ्टवेयर बन गया था. और अपन लोग एक बार बनाएंगे ना तो 8 नहीं 80 नहीं 800 1000 आप जितने चाहिए क्लोन बना सकते हैं. सो यू डोंट हैव टू कि एक बना दिया दूसरे के लिए मुझे उतनी मेहनत करनी पड़ेगी नहीं है. तो एक बार क्रिएट किया दुनिया भर में कहीं भी उसको चला सकते हैं. यही ऑर्गेनाइजेशन में वही करते हैं ज़्यादातर. एक बार रोबोट बन गया तो उसका एप्लीकेबिलिटी जहाँ पे भी हो उसको सेल कर देते हैं उसको पे डाल देते हैं बस. जस्ट इमेजिन कीजिए कि ये प्रोसेस और जो पेमेंट उनके 4 दिन 5 दिन का टाइम होता था प्रोसेसिंग टाइम वगैरह तो घट के 1 दिन हो. तो द यूज़र एक्सपीरियंस की जैसे बात कर रहा हूँ जो आपका पेमेंट प्रोसेसिंग है पहले 4 दिन लोगों को लगता था शायद तो अभी वो घट के 1 दिन हो गया. तो इमेजिन तो द एंटायर इट इज चेंज्ड उस हर चीज़ को चेंज किया द इन्वॉल्वमेंट द एक्सपीरियंस द एफर्ट द वैल्यू इट इज गिविंग मॉनिटर वाइज जो आप स्पेंड करें उससे एक्चुअली कम आ गया. तो ये सर बहुत सारे चीज़ में इसमें ये तो आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट अ वेरी 2-3% ऑफ इट 2-3% की जो चीज़ है इससे आ रही है. बाकी 90-94% ऑफ दी वी आर स्टिल चीज़ है. आई जस्ट वॉन्टेड टू गिव एन आइडिया बताना चाहता था कि रोबोटिक्स प्रोसेस ऑटोमेशन क्या है किस चीज़ से इसको मतलब किया जाता है. इट जस्ट नथिंग बट क्रिएटिंग द डिजिटल वर्कफोर्स व्हिच विल डू ऑलमोस्ट एवरी वर्क दैट अ ह्यूमन इज डूइंग राइट. मैं आपको एक छोटा सैंपल दिखाता हूँ उसके बाद आई एम डन विद दिस वन. तो यहाँ पे वही हुआ जो इनवॉइसिस एक बैंक होता है जो इट डू द सर्विस. ये प्रोसेस के बारे में बात किया हूँ मैं ऑलरेडी जो इनवॉइसिस के बारे में बात करूँ उसी के थोड़ा स्टडीज वगैरह दिए हैं. ऑटोमेशन इनवेयर एक जो टूल है जिससे हम लोग सॉफ्टवेयर ऑटोमेशन इनवेयर एक टूल है जिससे ये है आपके बैंक स्टेटमेंट्स एक छोटा सा इनवॉइस यहाँ पे पेमेंट डिटेल्स किस चीज़ के लिए खरीदा गया ये सारा चीज़ इसमें होंगे. कम से कम एक PDF में आपको 600 पेजेस मिलेंगे. ये सारे जो चीज़ें हैं उसको वो रोबोट पढ़ेगा पढ़ के उसको वैलिडेट करेगा सही है नहीं है तो उसके हिसाब से एंड देन इट विल कंटिन्यू टू दैट वन. अभी वो ये वीडियो हमने बनाया था कोई प्रेजेंटेशन के लिए वही आपको दिखा रहा हूँ. तो अभी ये चल रहा है. तो ये एक्सेल शीट जो आप देख रहे हैं वो बैंक से जो भी है ना वो वैल्यू उठा रहा है. अभी इट्स एक्सट्रैक्टिंग मतलब एक ह्यूमन होगा तो इट वुड हैव डन कि PDF पे जाओ देन यहाँ पे जस्ट लुक एट द स्पीड जितने स्पीड से वो कर रहा है. ये अभी कोई एक एप्लीकेशन है जहाँ पे आपको जाके एंट्री करना है इट लॉग्ड इन वो क्रेडेंशियल से उठा के डाल भी दिया प्रोसेस भी कर लिया इट्स ए सक्सेसफुल नाउ इट्स मेकिंग एन एंट्री इन टू द एप्लीकेशन. जो करंटली एक जो इंसान कर रहा था अभी वो रोबोट कर रहा है. तो यू जस्ट सी दैट इट इज प्रोसेस इट्स ए सक्सेसफुल सो इट्स गोना रिपीट. सो जितने भी 10,000 आपको इनवॉइसेस हों सारे से एक्सट्रैक्ट करेगा एक एक्सेल शीट में उसको लॉक करेगा फिर आके एप्लीकेशन में इट विल कम एंड मेक एन एंट्री. दिस इज माइंडेड दिस इज एक्चुअली लाइव प्रोसेस विच इज डिप्लॉयड ठीक है. ये अभी चल रहा है जो पहले कोई और कर रहा था आज रोबोट कर रहा है. तो ठीक है दिस इज प्रोडक्शन में है. ये वाला कहीं जगह अभी रिपीट करते जाएगा जा रहा डिफरेंट ये कहीं पे जाके फेल हुआ. तो रोबोट ऐसा भी नहीं है कि वो देर सम नॉलेज उसके अंदर फीड किया गया है कि अगर कुछ उसको समझ में नहीं आया तो हाईलाइट कर देगा कि ये दिस इज़ नॉट पॉसिबल आई एम नॉट एबल टू अंडरस्टैंड एंड इट एक्चुअली कैप्चर्स दैट एज वेल. सो उसके बाद कोई अगर कोई SME है देन ही विल रिव्यू इट एंड देन ही विल टेक इट फर्दर. नाउ द रोबोट इज एक्चुअली सेंडिंग एन ईमेल कंसोलिडेटेड स्टेटस फॉर बोथ सक्सेस एंड द फेलियर वन सेइंग दैट आज मैंने इतने प्रोसेस किए हैं दिस इज द स्टेटस इतने पास और इतने सक्सेसफुल और इतने फेलियर हुए हैं उसके हिसाब से देन द फाइनल ईमेल गोज आउट टू द रेस्पेक्टिव टीम सर्विस लाइन मैनेजर्स बेसिकली एंड दैट दिस इज व्हाट द एग्जैक्ट द रोबोट डस राइट. तो दैट्स दिस गिव्स यू द बेनिफिट्स दैट इज एक्चुअली गिवन राइट. तो थोड़ा आइडिया है वेरी वेरी हॉट स्किल एट दिस पॉइंट इन टाइम because of the value that it is generating to the companies. That's why people are looking for who can help them build the software robots.
सो बहुत बहुत शुक्रिया आपका. यस Thank you, Khadar Pasha sir, for sharing us your industry experiences and giving a live snapshot of your Go Live project with our students. Now I request Mr. Khalid Qureshi sahab to share his experience. Which I understood is industry and academia at the crossroad and the current trends. So first half or like the first portion of the topic is little tricky. I mean, main is baat se puri tarah se ittefaq nahi rakhta hu, kyunki industry aur academia crossroad pe to nahi hai. They are going in parallel or maybe in some other direction, right? So and now I'll tell you why it is happening and probably we'll try to find out some answer to it. Right. Second part, current trends, that I'll tell you about, and especially around my area of expertise and the field in which I work. So basically, I aata hu VLSI design field se, wo jo ki aap chip design chips dekhe honge. Ek cheez jo I'll try to bring it out that will also contain that. Now, as I said, are we really at the crossroad? I said no. बिकॉज हम लोग जो कॉलेजेस में चल रहा है, जो इंडस्ट्री में चल रहा है, वो बहुत दूर है. उनमें आई फील एटलीस्ट इंडिया में कोई कम्युनिकेशन नहीं है. कॉलेजेस में क्या पढ़ाया जा रहा है, शायद हो सकता है कि जो हम लोग पिछले 5 साल में करें, अब वो वहाँ पर शुरू कर रहे हैं एज अ पार्ट ऑफ करिकुलम. इज देर एनी यूज टू इट? बिकॉज आप जब कॉलेज से पास आउट होकर अब 4 साल में या 3 साल में अपना कोर्स करके जब आएंगे, इंडस्ट्री ऑलरेडी और आगे जा चुकी होगी. तो आप जो पढ़ रहे हैं उसका क्या फ़ायदा है? अच्छा, ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा पेसिमिस्टिक पिक्चर है. जो आपने पढ़ा है वो भी ऐसा बेकार नहीं होने वाला है, लेकिन जो बेसिक्स हैं वो बेसिक्स हैं, लेकिन हमको जो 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 इंस्टीट्यूट्स हैं उनको ये भी जानने की ज़रूरी और ये भी जानने की ज़रूरत है, बताने की ज़रूरत है कि इंडस्ट्री कहाँ जा रही है और इंडस्ट्री 2 साल बाद क्या करने वाली है. एटलीस्ट यू शुड बी नोइंग दैट. जब हम जो कैंडिडेट्स आते हैं हमारे पास में इंटरव्यूज़ के लिए, जॉब्स के लिए, एमटेक करे हुए स्टूडेंट को ये नहीं मालूम होता है कि मोबाइल में कंपोनेंट क्या क्या हैं. दिन रात आप लोग यूज़ करते हैं, कितने लोग जानते हैं यहाँ पे मोबाइल के कंपोनेंट्स? आप मेरे को 5 नाम गिना दीजिए. आप एकदम लेफ्ट एंड राइट सारे आपको मालूम होगा. अच्छा, ये फीचर होता है व्हाट्सएप का, वो फीचर होता है फेसबुक में, ऐसा कर देंगे तो वैसा होगा, वो मेरे को नहीं पता है, बट आई नो वॉट इज़ देयर इनसाइड इट. एंड दैट इज़ बिकॉज हम लोग गैजेट यूज़ कर रहे हैं, गैजेट के बारे में सोच नहीं रहे. हम लोग कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हैं, लेकिन हमको ये नहीं पता है कि ये जो हमारा सॉफ्टवेयर जो हम देख रहे हैं या फील कर रहे हैं, ये किस चीज़ के ऊपर चल रहा है. हम बस अपना रुक जाते हैं, अच्छा मेरा एग्ज़ाम पास हो गया, मेरा ये वाला प्रोग्राम चल गया, दैट्स इट. उसके बाद में क्या, मेरे को कोई मतलब नहीं है. कितने तरह के सॉफ्टवेयर्स होते हैं, नहीं, कोई मतलब नहीं है. सो इट्स नॉट, आई एम नॉट पुटिंग अ ग्रीम काइंड ऑफ पिक्चर ओवर हियर, बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि हमको एज ए स्टूडेंट भी सेल्फ इनिशिएटिव लेके और सेल्फ इंक्विजिट तरीके से नॉलेज गेन करना है. आई मीन गोइंग फॉरवर्ड एंड आउटसाइड इंडिया इट डजेंट हैपन लाइक दिस. आउटसाइड इंडिया स्टूडेंट देमसेल्फ गो अहेड एंड ब्रिंग द टॉपिक विच दे वॉन्ट टू टेक अप एज एकेडमिक प्रोजेक्ट. यहाँ पर जो आपके प्रोफेसर होते हैं उनको मेहनत करनी होती है, अरे यार ये मेरा स्टूडेंट है, इसको मेरे को क्या करना पड़ेगा, इसको क्या दूँगा. And that is where the gap is. Okay? Now, as far as the current trends are concerned, now to know the current trends, still we are limited to what we are studying. I'm talking about the 10% of the students of the computer science department alone. Unme se sirf 10% aise honge jo ki jaake jo apna jo course material hai uske alawa kya chal raha hai software ki duniya mein wo dekhenge, ya fir zyada se zyada wo dekhenge acha kisme zyada jobs hain karke. Is it a right way of doing it? So these are the things मुझे लगता है कि हमको इसके बारे में सोचना चाहिए अगर हम अपने एजुकेशन को इंडस्ट्री में ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो. और इंडिया में जिस तरह का इनोवेशन हम चाहते हैं, जो एक सेल्फ सस्टेनेबिलिटी कह लीजिए
या इंडिया में जो मेकिंग आई मीन एवरीथिंग वी वांट टू मेक इन इंडिया बट हाउ व्हाई इट इज हैपनिंग ओनली इन यूएस एंड जापान एंड चाइना में भी राइट एंड इट्स आई एम नॉट जस्ट पुटिंग अ वेरी वेरी ग्लूमी पिक्चर इट्स अ रियलिटी व्हेन वी टॉक टू कैंडिडेट्स एमटेक करके बंदा आएगा उसको बेसिक्स नहीं पता होते हैं क्यों नहीं पता होते हैं नहीं मालूम है बट ही हैज अ डिग्री एंड इट्स नॉट लाइक ऑलवेज लाइक सम एनी अदर कॉलेज और समथिंग लाइक दैट राइट सो दिस इज वन थिंग विच आई वॉन्टेड टू ब्रिंग टू योर नोटिस एंड एट द सेम टाइम इंस्टीट्यूट्स ऑल्सो हैव टू अप्रोच इंडस्ट्रीज दैट ओके यू कम एंड इंडस्ट्री आई कैन टेल यू माई कंपनी इज रेडी टू कम एंड गिव सम काइंड ऑफ से स्मॉल टॉक्स दे आर रेडी इवन इफ यू हैव कैपेबिलिटी दे आर रेडी टू सेटअप लैब्स फॉर यू वो आएंगे आपको हेल्प करेंगे बट आप लोगों की तरफ से इनिशिएटिव होना चाहिए अगर आप ये एक्सपेक्ट करेंगे नहीं इंडस्ट्री को आपकी ज़रूरत है तो इट्स हाफ ट्रूथ यू ऑल्सो नीड द इंडस्ट्री और आपके ऑल्टरनेटिव्स और भी बहुत सारे राइट सो दिस इज आई थिंक वी नीड टू डू टू मेंड द गैप्स विच इज गोइंग ऑन द ट्रैक्स बेसिकली वी नीड टू रियली मेक इट क्रॉस Another thing, as far as current trends are concerned, in my area, basically, I come from the chip designing, that is more of a VLS kind of, say, hardware part of it. But without this, your software, I mean, I don't know, you will be able to run your software or not. So where are we going? Right now, the industry leaders are working on 7-nanometer node. What is 7-nanometer means? Now you have, I mean, previously, 10 years back, if you look at, hamara koi bhi phone hota tha. Maine apna slide banaya tha. Actually, unfortunately, because of the lack of time, I could not present my slides. It has got a beautiful picture that way that explains ki aaj se 10 saal pehle aur maybe se 15 saal pehle, agar zyada nahi dekhenge, to 15 saal pehle jo handset hota tha, Nokia ka aur Motorola ka, sir, aapne dekha hoga, itne bade bade aise hote the. Aur uska itna bada antenna aise nikla hota tha. वो धीरे धीरे श्रिंक होता गया हमारे कई तो बहुत बहुत छोटे छोटे थे वो हमारे पाम में आ गए अब गए ऐसे करके बैठे हैं मम्मी पापा को पता भी नहीं लग रहा कि आप बात कर रहे हो एंड डिड एनीबडी थिंक अबाउट इट हाउ दिस हैपन व्हाट डिड इट टेक टू मेक दिस हैपन व्हाट टेक्नोलॉजी मेड इट रियलिटी सो इट्स नॉट ओनली हार्डवेयर द सॉफ्टवेयर ऑल्सो आपकी बैटरी जो होती थी पहले पहले तो अब वो शायद साइज बैटरी की वजह से भी बड़ा होता था ओवरऑल सर्किट की वजह से भी बड़ा होता था लेकिन एवरीथिंग एवरी इट्स लाइक कंप्लीट टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर व्हेन यू टॉक अबाउट अ सॉफ्टवेयर विच रन्स ऑन द मोबाइल फोन यू नो हाउ कॉम्प्लेक्स इट इज टू एंश्योर दैट द मोबाइल फोन डज नॉट यूटिलाइज द बैटरी इफ यू गो फॉर एनी अदर मोबाइल राइट आई एम नॉट गोइंग टू टेक द नेम्स ऑफ द ब्रांड्स बट यू थिंक ऑफ अ गुड ब्रांड and think of a okay brand the difference you will find the speed okay everybody understand how many think and how many give a basically thought about that what are the other factors you should think about why it is basically this particular good brand or the popular brand is running for more time why it is not getting slow for so long in a use on the other side of it like the other brand which is there it is not basically going it is not running as per the expectations so inquisitiveness is what is required aapko sochte rehna padega apni kitabon ke alawa ki theek hai number bhi aayenge aapko agar aap zyada sochoge to number bhi aayenge so I mean I'll just close my talk now with this only that we need to really make this industry and academia crossing the roads and I talked about the latest trend I mean just I'll leave with one note just go and google about the Moore's law is related to the silicon and the chip designing and all that maybe few people might be knowing it but I'm sure not everybody might be knowing but it's really good thing to know and it will tell you where exactly we are heading towards thank you so much thank you sir thank you for sharing your valuable information and giving knowledge to our students. Now I request Dr. Salman Moiz, sir, to just
of course, the discussion is on the very interesting topic, academic industry on crossroad. I don't agree with that. And of course, very sorry, I do not totally agree with Mr. Khalid Qureshi Saab also, that we have a that much of gap with academy and industry. May not be with all the institutions. Okay. Because things are changing. No, we are, because that's what the debates happen. Okay. Now let me bring out some of the important things which happened recently with the Government of India initiatives. That will show us where we are interfacing. And luckily, sir, I was at that examination reforms workshop representing University of Hyderabad on 5th March. And all these things were discussed. Industry was there with us. So I would like to share a few points. And there, probably at the end of the discussion, we'll see whether we are crossing each other. Yeah. So let me start. Because if you see, talk about, you know, government has started a mandatory internship now. In fact, they have given us the list of companies which came to our university. They said every student has to take an internship with these industries based on their expertise. So we do identify. And in our board of studies, we always have the industry person. In always our curriculum board also, we have the industry person. We'll talk about this. And of course, just to share with you, some of the industries like Infosys and all, they say, yeah, we want more fundamentals to be strong. Now, there is actually debate among industries itself. Like some industry says that we want people with everything ready-made available. Okay, like he may say a person should know robotics. But Infosys, the big giants, they come and say, no, they should be very strong in fundamentals. Now, I feel the industry has to come up with some formula at that stage. What do you want? But we at our institution, and of course, the chairperson will also agree, and at some very latest, a very good institution like JMI and others, we have a mixture of both the people available. Because some people will be industry, some people will go for research. So we have both sort of things are available. So what happened is, in recent, we talk about, you know, government has started Make in India. Sir, though it is may not be hype, but let me share with you. I had two students who came one fine day for me to do a MCA project, not even MTech project, which is a 6 months project. Very brilliant student. They were already placed through campus. Now, after completion of that project, they came and said, sir, we don't want to join that company. We want to extend your idea, what you have given in your MCA project, and we want to set up a startup company. Let me tell you, I laughed. They said, sir, we are serious. So we had a lot of discussion. Finally, we have a center called Technology Business Incubation Center, University of Hyderabad. I spoke to TBI reluctantly. I talked to the director. I said, I have two students who are interested in startup. Can you do something? He said, you have called me at the right time. Come now with your presentation. Because tomorrow we have a presentation with the Government of India. To only, of course, video conferencing to present our ideas. It so happened, we presented. They gave the idea, that is some suggestions. Next day we presented idea, they are funded. Now they are given a space in University of Hyderabad. Let me tell you, these are the same MCA students. One more thing I would like to say. The chairman sir, for your information, our university was trying for e-governance project for automation of entire university. Though we got very good people. Finally, this project is given to the same startup. Okay, now like coming to the next point, I would like to tell that recent examination reforms workshop which was conducted in AICT, I would like to tell some gist of it. It was discussed that the students are not prepared for industry, what to do. So the now AICT has come up with one particular formula which will be implemented from 18 and 19 for all those universities which are interested, not mandated for the first year. What it says is, first take for the first 3 months, take the students onto the field first. They want to follow a German system. For example, if you are from computer science, in these first 3 months, you will not have any coursework. You need to take them to software industry. You need to take some robotics lab with the help of people like this. You need to take some VLSI design lab. Their students will feel it. Then teach theory. So for that reason, AICT has reduced the number of credits to 150 to 160 only for 4 years. That is one. Second is, sir, as you are aware, maybe most of you may be aware here, we are talking about outcome-based education. So what is happening is, outcome-based education, outcomes are there. What MHRD and AICT said in that particular discussion is, outcomes are not tested. So they have come up with a formula that for every outcome, there should be assessment. For every assessment, there should be a metric. And since we gave some suggestion, we are not given the entire copy. The modified copy is going to come very shortly. So
the whole goal of that workshop was how to make students ready for industry. One more point, sir. Yeah, I agree with Mr. Khadar Pasha about robot automation. Hope everybody have seen on their WhatsApp about Sophia robot. Yeah. Don't worry, you might be worried about, you know, what he said. Everything is done automatically. But who has inbuilt the intelligence into this system? You people. We have put the intelligence into the system. So we are talking about robotics. And of course, you know, we have seen so much of buzzwords in the presentations, machine learning, okay, automation, you know, neural networks. All these are involved in that. So you will not have to worry much on that particular thing. So I feel industry and academia is not at crossroads. Probably we need to gear up our curriculum properly. We should have outcomes properly. And probably we need to have some benchmarking mechanism to classify them. Finally, I'll tell one word and of course close my talk. Like, you know, there is one college here. They have done some study about the performance of their own students. And because that they also belong to some data analytics lab, they did the analysis of the students. What they do is they classify the students into two categories. They showed these results to me. Those who are very poor, they can't do anything about them. They do not expose them to industry. And you know, everybody comes to that college and says, oh, your college is great. Because they do this particular analysis first. But what they said is, there are some people who come in the boundary. They're very good, they're very bad. They're not bothered about it. They have specified a boundary range. What they do is, they'll only work on these students so that to make them on the other side of the boundary. So with these few words, I thank for giving me the opportunity. Thank you. Thank you, sir. Thank you so much. Now I request Professor Khurram Mustafa Sahab to share his views. ये टॉपिक जो हमें अभी पता लगा शायद हमारे पैनलिस्ट को पहले से बताया नहीं गया था, मुझे भी नहीं मालूम था और शायद मेरे साथियों को भी नहीं मालूम था. अगर ये पहले से पता होता तो शायद और बेहतर इम्कान थे, सोची समझी चीज़ों के साथ आते और आपके साथ शेयर करते और बेहतर चीज़ें पेश कर सकते थे. दूसरी बात ये कि जो टॉपिक या मौजू बताया गया वो इंडस्ट्री एकेडमिया एट क्रॉस रूट्स, शायद ही इसमें कुछ लोग इससे मुत्तफिक होंगे. ये शायद एडिक्वेट वर्डिंग नहीं है. जो इंटेंशन रही होगी आमतौर से रहती है जो हमारी नियत कि इंडस्ट्री और एकेडमिक्स में पार्टनरशिप होनी चाहिए, कोलेबोरेशन होना चाहिए, क्योंकि आफ्टर ऑल हमारे जो आउटपुट हैं वो इंडस्ट्री की तरफ देखते हैं. गवर्नमेंट जॉब्स 1% से कम हैं, ज़्यादातर जॉब्स हमारी इंडस्ट्री में हैं, मगर इसके साथ कई तरह के क्राइसिस भी हैं. इंडस्ट्री अपनी शिकायत के साथ शायद वाजिब है और एकेडमिया भी अपनी शिकायत के साथ वाजिब है. हल इसका निकलता हुआ दिखाई नहीं देता, इसीलिए हम इसको इशू बोलते हैं, इशू ऑफ कंपैटिबिलिटी. उसकी वजूहात भी कई एक हो सकती हैं. जो मेरी नज़र में है वो ये है कि यूनिवर्सिटी की परिभाषा जो दी गई थी, यूनिवर्सिटी की उर्दू जामिया होती है और इसकी जो सबसे अच्छी परिभाषा जो हमारे मुल्क में दी है वो जवाहरलाल नेहरू साहब ने दी थी. और मेन लाइन उनकी मुझे याद है, यूनिवर्सिटी स्टैंड्स फॉर इंटेलेक्चुअल एडवेंचर्स एंड इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग. अब इस बात पर गौर करें और सोचें कि क्या हमारा काम ट्रेनिंग है, यूनिवर्सिटी का काम क्या है, बुनियादी मकासद हमारी क्या है, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग वगैरह वगैरह. उसके बाद और से आदि जोड़ें तो साइंटिफिक टेंपर, साइंटिफिक एटीट्यूड पैदा करना वगैरह वगैरह रहे हैं. मगर एक दौर ऐसा आया जिसमें कि हम कई मरतबा, अगर आप गौर करें 50s और 60s का दौर, तो ये शिकायत इंडस्ट्री की तरफ से नहीं हुआ करती थी कि हमें ऐसे लोग नहीं मिलते जो हमें कबूल हों एज इट इज़. मगर बाद में ये शुरू हुई. उस वक्त शायद इसलिए नहीं होती थी कि वो लोग अपनी जिम्मेदारी ये समझते थे कि हमें एक बुनियादी इल्म के साथ एक रॉ मटेरियल, रॉ ह्यूमन फोर्स मिल रही है, हम उसको जैसे चाहेंगे अपने हिसाब से ट्रेन कर लेंगे. एक बात तो ये है. दूसरी वजह शायद ये रही होगी कि अगर आप गौर करें तो नॉलेज जो है, हम कंसेप्चुअल नॉलेज या थियोरेटिकल बैकग्राउंड नॉलेज और स्किल की बात करते हैं. स्किल इज़ ए फंक्शन ऑफ प्रैक्टिस.
मैंने अपनी स्टूडेंट लाइफ में 6 लैंग्वेजेस सीखी थी और टीचिंग लाइफ में उनमें से एक भी नहीं पढ़ाया मैंने। अब इसमें किसको ज़िम्मेदार ठहराएंगे आप, इंडस्ट्री को, एकेडमिया को, कहाँ पर ठहराएंगे? वो लैंग्वेज भी सीखी थी जो आप लोगों ने शायद नाम नहीं सुना होगा, वो कैम के नाम से, शायद रोबोटिक्स वाले ने सुना हो, नहीं सुना आपने भी, आपने भी नहीं सुना। वो कैम एक लैंग्वेज थी जो पैरेलल प्रोसेसिंग के लिए इस्तेमाल होती थी। तो उस दौर एमटेक के बाद से आज तक उसने अपने नाम सुना कहीं पर, न करिकुलम में देखा, न इस्तेमाल किया। किसको ब्लेम करें? तो ये ब्लेम गेम तो चलता रहेगा। हासिल ये है कि गैप है और वो रहेगा, उसको हम जो कर सकते हैं मिनिमाइज़ करने की कोशिश कर सकते हैं, और ज़रूरत इसकी है कि मिनिमाइज़ करें क्योंकि हम एक दूसरे की ज़रूरत है। मगर इशू ऑफ कंपेटिबिलिटी रिमेन्स ओवर देयर। तब्दीलियाँ होती हैं करिकुलम में। अगर हम, जैसे हमारे साथी ने बताया कि इंडस्ट्री के पार्टनर बुलाए जाते हैं, मगर उसके बावजूद भी अगर उसी करिकुलम को दूसरे पार्टनर्स को दिखाया जाए तो वो मुतमइन नहीं होते। कई बोर्ड ऑफ स्टडीज़ में देख चुका हूँ, एकेडमिक काउंसिल में देख चुका हूँ, जहाँ के मेंबर्स इंडस्ट्री से मौजूद हैं। तो एक तो हमारे जो गैप हैं इस वजह से भी हैं कि इंडस्ट्री फोकस जो है वो अलग है और यूनिवर्सिटी फोकस या एकेडमिक फोकस अलग होता है। हमारी अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। कुछ चीज़ों में हम क्रॉस फंक्शनल हैं, जो स्किल कंपोनेंट है उसी में ख़ास तौर से, और स्किल कंपोनेंट ऐसा है कंपोनेंट है कि अमूमन जो है यूनिवर्सिटी इसको अच्छी तरह से दे पाने में कुछ मजबूर पाती है। आपको याद होगा, बहुत सच्चाई से ईमानदारी से मैं बात कर रहा हूँ कि हमारे, हमें कंप्यूटर साइंस में छोड़ देता हूँ, इसमें ब्लेम गेम हो जाएगा, केमिस्ट्री की लैब में जब आप जाते थे तो आपके टीचर से बेहतर आपको लैब असिस्टेंट मिला करते थे, वो रगड़ के बता दिया करते थे कौन सा साल्ट है। तो उस जिस रोल में हैं वो मुस्तकिल, उसमें माहिर हैं वो, जो जिस रोल में है उसमें महारत रखता है। तो एक हमें स्किल की ट्रेनिंग नहीं होती, और इसको अगर दूसरी तरफ से देखना चाहें तो यही बात हमारे जो मेडिकल तालीम के अदारे हैं उसमें नहीं होती है। मेडिकल का टीचर जो होता है वो प्रैक्टिस भी करता है साथ में, डेंटल का टीचर जो है वो डेंटल प्रैक्टिस भी करता है, इसलिए जो उनकी स्किल्स बनी रहती हैं और स्किल्स ज़्यादा तेज़ी से तब्दील नहीं हो रही। तो तीसरी वजह यह है शायद कि हमारी स्किल सेट में तब्दीलियां बहुत तेज़ी से आ रही हैं। कल मैंने जो है आपको इस तरफ थोड़ा सा इशारा किया था, ज़्यादा इशारा मैंने इसलिए नहीं किया कि मेरी दुकान बंद हो जाएगी, क्योंकि मैं आईटी पढ़ाता हूं तो मैं आईटी की ही बुराई करना शुरू कर दूं तो मुश्किल हो जाएगी। मगर सच्चाइयां कबूल करने में हर्ज नहीं है कि वी आर रनिंग थ्रू सेवरल क्राइसिस, जैसे एक कि जॉब क्राइसिस। ऑटोमेशन की बात बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा काम हो रहा है, मगर फिनलैंड के लिए तो बहुत अच्छा है, हमारे मुल्क के लिए? फिनलैंड की आबादी 55 लाख, 27 लाख मोबाइल हैं, नोकिया वहीं से पैदा हुआ। नोकिया के वहाँ पर एक टेस्ट होता है जिसमें नोकिया के फोन्स को कौन जल्दी तोड़ कौन सकता है ये बताए। तो नोकिया, हम उस मुल्क का पर्सपेक्टिव देखें तो ऑटोमेशन बड़ी अच्छी चीज़ है, जहाँ ह्यूमन रिसोर्सेज की बहुत ज़्यादा कमी है। हमारे मुल्क की बात करें, चाइना की बात करें, तो दूसरी तरफ है। अच्छा, इसको मान भी लें हम उसके बाद, तो हमारे पास स्किल सेट इतनी तेज़ी से इंडस्ट्री में चेंज हो रहे हैं कि उसको अडाप्ट करने में हमें ये मुश्किल आती है, बहुत मुश्किल आती है। जैसे मैंने अभी अपना एग्जांपल दिया कि 6 लैंग्वेज में से कोई पढ़ाई नहीं जा रही आजकल, करिकुलम में ही नहीं है। मैं उन कोर्सेज को मैंने पढ़ाना छोड़ दिया जिसमें कि मैं समझता था मैं बहुत अच्छा था अपनी स्टूडेंट लाइफ में, क्योंकि उस लैंग्वेज से इम्प्लीमेंटेशन मैंने नहीं किया है। मैं दूसरों के लिए छोड़ देता हूँ, ज़्यादातर थियोरेटिकल कोर्सेज और मे बी कुछ नए कोर्सेज जो कि सभी को सीखना है, उन कोर्सेज को लेने की कोशिश करता हूँ। अगर रैली में आप जाके पूछ लें कि जो लोग आए हुए हैं वो कहाँ से आए हुए हैं, तो ज़्यादातर आप पाएंगे कि अनएम्प्लॉयड लोग हैं। तो रोबोटिक्स से बहुत सारे फ़ायदे हो जाते हैं, मगर साथ साथ हमारे दूसरे नुकसान आते हैं। तो आईटी एज ए सर्विस इज़ वेरी गुड, मगर इसमें कहीं ना कहीं लाइन हमें खींचनी होगी, और मेरी समझ से वो लाइन आती है बेसिक नीड्स पर। जहाँ तक बेसिक नीड्स को पूरा करने की ज़रूरत है, वहाँ पर हमें किसी की सर्विस लेनी पड़े लेनी चाहिए, यानी जो इस दुनिया में पैदा हुआ है उसकी बेसिक नीड्स पूरी होनी चाहिए। ये हमारी गवर्नेंस की, हमारी जो अकाबरीन है उनकी जिम्मेदारी होनी चाहिए। इससे मुराद, जैसे आप
एग्जाम्पल के तौर पर मैं बताऊँ कि अगर नेहरू जी और गांधी जी में कंपेरिजन किया जाए तो नेहरू जी वास फॉर इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन के फेवर में थे और गांधी जी उसके अगेंस्ट में थे। अगर इस मामले में नेहरू जी की बात मानी गई, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ और उसके पायनियर हमारे टाटाज थे जिनका नाम अभी तक इज्जत से लिया जाता है, औरों का नहीं लिया जाता, माफ़ कीजिएगा, अभी तक किसी भी महफिल में देखेंगे टाटाज का नाम, बिरलाज का नाम इज्जत से लिया जाता है, अमीर बहुत लोग होंगे। तो उसके साथ कुछ और भी चीज़ें पैरामीटर्स जुड़े हुए हैं इसका मतलब। मगर साथ में अगर ये भी मान लें कि अगर हमने ये बात न मानी होती और गांधी जी की बात मान ली गई होती, इंडस्ट्रियलाइजेशन ना होता तो क्या सबके पैरों में चप्पल होती, कपड़े होते? ये बेसिक नीड्स थी। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर हमें लाइन खींचने की ज़रूरत थी और जहाँ तक बेसिक नीड की ज़रूरत है वहाँ पर हमें हर कोशिश, चाहे रोबोट की ज़रूरत पड़े उससे काम लेना चाहिए। खेतों में अमेरिका में और कनाडा में लाखों हेक्टेयर मैदान पड़ा हुआ है, खेती करने वाले लोग नहीं है, ऑस्ट्रेलिया में वहाँ ज़रूरत है हमारी। मगर क्या टीचर को हम रिप्लेस कर सकते हैं रोबोट से? करना चाहिए, ये सब जो है डिबेट के इश्यूज हैं। पहली नज़र में आपको लगेगा नहीं है, मगर ये कि अगर हमारे नॉर्दर्न इंडिया के, साउथ इंडिया के बारे में नहीं जानता हूँ, ज़्यादा नहीं कह सकता कि बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं कि नो टीचर, जीरो टीचर बेस्ड स्कूल्स, वन टीचर बेस्ड स्कूल, आपने सुना होगा अखबारों में बड़ा जरिए जो है कि एक ही टीचर जो है पाँच ग्रुप्स को रखे हुए हैं एक ही क्लास में और बारी बारी से पढ़ा रहा है पाँच क्लासेस को एक ही वक्त में। और ऐसे भी स्कूल हैं जहाँ पर सिर्फ हेडमास्टर है, चपरासी है, टीचर है ही नहीं। तो मैं फिर से यहाँ सोचने की ज़रूरत है क्योंकि तालीम हमारी बुनियादी ज़रूरत है। तो गैप्स रहेंगे, गैप्स हैं, और हमें वो लाइन हमें ड्रा करने की ज़रूरत है जहाँ पर दोनों कोलेबरेट कर सकते हैं। मगर इसकी क्राइसिस एक तरफा नहीं है, दो तरफा है। जैसे इन लोगों का बड़ा एहसान है कि आज हमारे साथ मौजूद है, मैं एहसान कर रहा हूँ, जानबूझ कर कर रहा हूँ। आप 10 लोगों को बुलाया होता आपने, आप 10 एकेडमिशियन को बुलाने की कोशिश कीजिए और 10 इंडस्ट्री पीपल को, चांसेस क्या हैं कितने लोग पार्टिसिपेट करेंगे? इंडस्ट्री पार्टिसिपेशन कम होगा। इंडस्ट्री मीन्स बिजनेस एंड बिजनेस मीन्स प्रॉफिट। इक्का दुक्का लोग हो सकते हैं जो कि उससे ऊपर उठकर बात करते हैं, वो हमारे यहाँ भी होते हैं वहाँ भी होते हैं, मगर जेनेरिक नेचर जो है ये नहीं है, इसलिए ये मैरिज कंपेटिबल आमतौर से नहीं हो पाती है। अभी एक रिसेंट एग्जांपल मैं दे सकता हूँ, एक जगह पर 15 दिन की ट्रेनिंग थी साइबर सिक्योरिटी पे, मुझसे कंसल्टेशन किया गया, मुझे बुलाया गया, मैंने 6 लेक्चर वहाँ पे 6 दिन रह करके मैंने दिए। कुछ इंडस्ट्री के मैंने सजेस्ट किया कि इंडस्ट्री के लोगों को भी बुलाइए, बाद में मैंने देखा लिस्ट में तो इंडस्ट्री के बहुत कम लोग थे। तो पूछा कि भाई इत्तेफाक से वो मेरे स्टूडेंट ही हैं वहाँ के डीन जो है, कि ऐसा क्यों हुआ? तो उन्होंने कुछ कहने के बजाय मुझे एक व्हाट्सएप मैसेज दिखा दिया कि हमने बहुत सारे लोगों किया था, सिर्फ इंडस्ट्री के एक साहब का जवाब आया और वो जवाब ये था, व्हाट इज द रिम्यूनरेशन? और उनसे पूछा कि और किसी एकेडमिशियन ने पूछा था? सर किसी ने नहीं पूछा। तो कहिए चरित्र का और कहीं से बुनियादी फ़र्क है। अगर ये लोग मौजूद हैं तो दे आर वेरी केयरफुल अबाउट सोसाइटी, दे आर वेरी सेंसिटिव अबाउट इट, अदरवाइज मुश्किल आती है। इंडस्ट्री से जब रिसर्च जो लोग कर रहे हैं उनको अंदाज़ा होगा, इंडस्ट्री से जब डेटा लेना चाहते हैं कितना मुश्किल होता है। स्टूडेंट जब जाते हैं इंडस्ट्री तो कहते हैं कि भाई आपको प्रोजेक्ट में डेटा नहीं दे सकते आप जो है, तो रियल डेटा जब नहीं मिलेगा तो बच्चा क्या करेगा? या तो डमी डेटा क्रिएट करेगा या मैनिपुलेट करेगा वो। इसलिए हमारी रिसर्च तो बहुत होती है, पेपर तो हम बहुत बर्बाद करते हैं, इनोवेशन हमारे यहाँ नहीं हुआ करता। 2015 का हमारे यहाँ जो डेटा मौजूद है, टॉप 100 इनोवेशन इन द वर्ल्ड 2015 में, वी डिड नॉट फिगर इन टॉप 100। आई एम सॉरी टू स्पीक, वी आर पार्ट ऑफ इट, आई एम ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर इट। 72 केम फ्रॉम जापान ओनली। तो कहीं कल्चर का कहीं और भी फर्क है, यानी हम इतना स्ट्रेट अवे नहीं कर सकते कि सिर्फ यही मसले हैं, यही प्रॉब्लम्स हैं उनको, क्योंकि प्रॉब्लम जान लेते तो हल बड़ा आसान हो जाता है। ये इश्यूज़ हैं, इनको समझने की ज़रूरत है।
दूसरा ये है कि अगर हम फोकस की बात करें, जैसे कहा जाता है कि चाइनीज लोग सबसे ज़्यादा जीनियस होते हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, रिकॉर्ड्स करते हैं, और सबसे ज़्यादा उनकी जो जीनियसनेस दिखाई देती है वो दिखाई देती है लो कास्ट प्रोडक्शन में, दे हैव गॉट मोनोपोली इन इट, कोई भी चीज़ दे दीजिए कम से कम दाम में क्रिएट करने तैयार हैं, उनकी मार्केट सिर्फ चलती है कि आपके जेब में कितना पैसा है उसके हिसाब से हम प्रोडक्ट बना के दे देंगे। तो कहीं कहीं हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि कहीं हम कल्चर से मार तो नहीं खा रहे हैं, जो कल हमने बात की मैं उससे जोड़ रहा हूँ। तो मेरी अपनी ओपिनियन है कि हम साइंटिफिकली कल्चर्ड नहीं हैं या बहुत कम है, 2% लोग जो है 100% को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, अदरवाइज करते हैं। हमारी अप्रोच क्या होती है इवन एट साइंटिस्ट, आप सोच के देख लें जो है। तो बहुत सारे इस तरह के मसाइल हैं जिनके से हम दो चार हैं, मुश्किलें हैं, मगर इसी में से हल निकलते हैं। इंडस्ट्री में हम ही लोग, हमारे ही स्टूडेंट ही जाते हैं, यानी इंडस्ट्री में हम ही लोग सर्टिफाई भी करते हैं। आप भी यूनिवर्सिटी से गए होंगे और आप भी यूनिवर्सिटी से हैं, हम भी यूनिवर्सिटी से हैं, सब यूनिवर्सिटी से ही हैं। बस यह है कि जिस तरह से हम चाहते हैं उस तरह लोग नहीं मिलते, थोड़ा दर्द होता है, तैयार कर लेते हैं क्योंकि हमारे अंदर वो मादा होता है जिससे तैयारी की जा सकती है। तो इसलिए कंक्लूजन में मैं ये कहूँगा कि हमारी जिम्मेदारी ये है उस मादे को तैयार करना। जैसे ऐसे कई इंडस्ट्रियल आउटलेट्स को बता सकते हैं जिसमें कि इम्तिहान में जैसे ह्यूज सॉफ्टवेयर सिस्टम्स को जानते होंगे आप, उनके आप प्लेसमेंट के एग्ज़ाम में विजुअल बेसिक नहीं पूछी जाती, C++ नहीं पूछी जाती, डिस्क्रीट मैथमेटिक्स, थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन, ऑपरेटिंग सिस्टम, नेटवर्क, हार्ड कोर कॉन्सेप्ट्स, वो भी इंडस्ट्री में। तो बहुत सारी जगह हैं जहाँ पर कि तरह तरह की मुख्तलिफ स्किल्स की ज़रूरत पड़ती है, मगर एक जो जेनरिक सेट है उसकी ज़रूरत सभी को पड़ती है, चाहे वो इंडस्ट्री में हो चाहे एकेडमिया में। तो उसमें हम फोकस, वो हम अगर नहीं दे पा रहे हैं तो हम समझते हैं कि हम अपना काम पूरा नहीं कर रहे हैं। स्किल में हमारी इंडस्ट्री बहुत अच्छी है, वो तैयार कर लेती है। इसी बात के साथ मैं कंक्लूड करता हूँ और मैं आपको दावत देता हूँ कि आप सवाल पूछें और सवाल को प्रॉपरली आर्टिकुलेट करें, यानी क्लियर सवाल प्रिसाइज हों और किससे कर रहे हैं ये बता दें आप। ठीक है, शुक्रिया बहुत। थैंक यू सो मच सर। एनी स्टूडेंट्स इफ यू आर हैविंग एनी क्वेश्चंस प्लीज। माय नेम इज मोहम्मद कमर एंड आई एम द स्टूडेंट ऑफ द CSNIT। रिसेंटली आई पास्ड माय MCA इन वर्किंग इन ऑन ओरेकल डेटाबेस। सो इन द 2017 एंड सेप्टेम्बर आई हर्ड अ न्यूज दैट द CEO of Oracle, Larry Ellison, has announced that he is going to be deploy a one Oracle database, a TeamC Oracle database, which is autonomous. There is no need of human, and it's a self-repairing, self-securing. It's a database. So, like in the database fields, so they are going to apply the robotics with the database, and. So they are freeing the humans and they are reducing the employees and everything, the data in the database, everything will be the automated. So my question is, like, we are the students and moving from here. So what will be our next, after 3 or 4 years, what will be our career? I think history has spoken, right? So we're talking about this industry revolution, right? जब भी कोई automation आता है, पहले सारा काम humans ही करते थे, फिर machines आए. Actually, the facts or the data says that जब भी ये नई तरीके के technologies आते हैं, जो replace करते हैं पुराने तरीके को, it says that it generates more jobs. So that is the actual part. So nature of jobs change ho rahe hain. Thank you one and all. It's a great pleasure and honor to have eminent people from academics and industry amongst us today.